आइए अनबॉक्सिंग देख लेते हैं HRX कंपनी के लोअर का। ये बहुत ही ज़बरदस्त लोअर है जो मैंने अभी मिंत्रा से मंगाया है। फटाफट से इसको खोल लेते हैं और देख लेते हैं कैसा है। ये मैं पहली बार मंगा रहा हूँ। मुझे 712 रुपये कुछ पैसे पड़ा है सेल में। नॉर्मल डेज़ में आप लेंगे तो शायद 1300-1400 रुपये में मिलेगा। ये HRX ऋतिक रोशन का ब्रांड है, बहुत ही ज़बरदस्त ब्रांड है। अरे वाह, क्या कपड़ा मिला है। मतलब ये तो थोड़ा मोटा भी है, HRX की ब्रांडिंग दी गई है और ये कुछ लिखा गया है जिससे हमें कोई मतलब नहीं है। हमें तो क्वालिटी वाली प्रोडक्ट चाहिए बस। ये कुछ ऐसा पैंट है, इसकी जेब देखिए ऐसे है। मेरा मोबाइल हमेशा गिर जाता था तो मैंने सोचा कि ये लिया जाए, बेटर रहेगा। ऐसा लोअर ही हमारे काम आएगा। और ये सामने रस्सी दिया गया है और ये देखिए साइज यहाँ लिखा है एक्स्ट्रा लार्ज। क्या हम थोड़े से हेल्दी है, खाते पीते घर के हैं भाई। और ये कुछ ऐसा है साइज इसका। अब इसको आपको कैसे दिखाऊं, थोड़ा पहन लेता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ इसको। ये देखिए, ये मैंने पहन लिया है। ये ऐसे 3 साइड से लॉक हो जाता है और ऐसा दोनों साइड दिया है। ऐसे मैं डोंगल या मोबाइल जो भी है रख सकता हूँ। और एक बार ये लॉक लग जाता है तो आपका चोर भी होगा ना जो, वो भी चोरी नहीं कर पाएगा। इतना टाइट लॉक लगता है। ये बहुत ज़बरदस्त बनाया है ऋतिक रोशन की कंपनी ने, HRX ने इस लोअर को। और दोनों साइड लोअर है, पीछे भी जेब दिया गया है, बहुत बढ़िया है। बस सुसु करने जगह में चेन नहीं है, बाकी सब बहुत अच्छा है। ये लॉक लग गया, ऐसे खुलता नहीं। और इस साइड भी है, ये देखिए दोनों साइड भी ये जेब है और ऊपर भी जेब है जो नॉर्मल पैंट्स में या लोअर में रहता है। मेरा मोबाइल बहुत गिरता था, मैं बहुत परेशान था, इसकी वजह से मैंने ये लिया है। ये देखिए हाथ भी डाल रहा हूँ आराम से, मेरा हाथ बहुत बड़ा है, आराम से फिट हो जा रहा है इसमें। हम थोड़े खाते पीते घर के हैं तो स्ट्रेच भी ज़बरदस्त है। और ये ऐसे रस्सी दी है, आप बांध सकते हैं, ढीला हो आपको तो बढ़िया है। स्ट्रेच भी अच्छा है। और मैं आपको अब पीछे का पैंट भी दिखा देता हूँ। ये देखिए पीछे का जेब, सॉरी पैंट का हिस्सा ऐसा है। ये देखिए मेरा हाथ घुस जा रहा है, लेकिन पीछे का जेब मुझे थोड़ा छोटा लगा, बाकी ठीक है। देखिए इतना हाथ घुस जा रहा है मेरा। और ये देखिए यहाँ पे ऐसा सिस्टम दिया है लॉक वाला, बहुत ज़बरदस्त है। ये देखिए मैंने इसको लॉक लगाया, मैं कितना खींचूँगा तो भी नहीं खुल रहा। देखिए अभी खुला, मतलब चोर भी चोरी नहीं कर पाएगा, ऐसा सिस्टम है। और ये देखिए ऐसे डोंगल रख सकते हो आप ये मोबाइल। बहुत बढ़िया पैंट है ये। अगर आप लोअर लेना चाहते हैं अच्छी क्वालिटी का तो मैं ये आपको रिकमेंड करूँगा। आज के वीडियो को इतना ही, बाय।